फ्रेंड्स, वेलकम टू बर्ड्स ब्लॉग। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से ठीक ठाक होंगे। तो अभी मैं कहाँ जा रहा था मैं आपको दिखाता हूँ और आपको पता चल जाएगा कि हमने क्या काम करवाया है। पहले आपको काम दिखाते हैं, फिर आपसे आपकी सजेशंस मांगते हैं कि हमने काम ठीक करवाया कि नहीं और केज अच्छा बनवाया कि नहीं। फिर मुँह से निकल गया केज, तो केज ही दिखाते हैं आपको। फ्रेंड्स, ये मौजूद है हमारा केज। मैं अभी जाता हूँ अंदर और आपको दिखाता हूँ केज। ये हमने केज बनवाया है। इसकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है। ये हमारे पास एक फ्री स्पेस थी, हमने सोचा कि उसको क्यों ना कवर कर लिया जाए, तो उसको हमने कवर कर लिया है। और उसके साथ साथ इसका व्यू बहुत अच्छा है बैक पे, वो भी मज़ेदार काम हो गया है। और तीसरी चीज़ ये हो गई है कि बड़ा अच्छा कूजी सा बन गया। उसकी रीज़न ये थी कि इसके एक तरफ दीवार, दूसरी तरफ दीवार, बैक पे दीवार, ये बंद हो गया। इसकी वजह से थोड़ा कूजी सा भी हो गया। तो खैर अब ऐसा है कि इसमें थोड़ी सी सेटिंग करते हैं, कुछ चीज़ें ला के लगाते हैं और फिर इसमें बर्ड्स छोड़ते हैं। अभी हम यही सोच रहे थे इसके अंदर कौन से बर्ड्स को छोड़ा जाए। ठीक है, मेरे ज़हन में एक सजेशन ये आई थी कि ये एक ऑफ साइड है बिल्कुल, इसमें हम अपने बजरीज को और बाकी जो हैं उनके साथ वहाँ छोड़ दें तो ये एक अच्छी सी कॉलोनी बन जाएगी, छोटी सी, क्योंकि वो स्पेस उनको ज़्यादा है उनके लिए। तो यहाँ पे वो होपफुली अच्छी सी ब्रीड भी कर लेंगे। तो आप लोग कमेंट में बताएं कि यहाँ क्या रखें क्या ना रखें। फ़िलहाल हमारे जहन में यही चीज़ थी कि यहाँ छोड़ दें। तो फ्रेंड्स, ये केज हमारा कंप्लीट हो चुका है और बहुत अच्छा केज बना है। थोड़ा लो साइज़ में, लेंथ वाइज बहुत अच्छा बना है और हम ऐसा ही ख्वाहिश कर रहे थे कि हमारा केज बने। इसके साथ हमारे बर्ड्स को व्यू भी मिल जाएगा और सेकंडली ये है कि ये हमारी जगह भी कवर हो गई है। कोई एक्स्ट्रा स्पेस हमने कवर नहीं की, जो बची हुई जगह थी उसको कवर किया और बड़े अच्छे से कवर हो गए, बैक से, ऊपर से, फ्रंट से। इसको बाहर निकाल दो। फ्रेंड्स, अब इसमें हम आहिस्ता आहिस्ता से ट्रीज़ को और ब्रांचेस को लगाना शुरू करेंगे ताकि ये इनके बैठने के लिए इंतज़ाम कर सकें। फ़िलहाल जो हमारे पास चीज़ें मौजूद थी वो हम लेकर आ चुके हैं, दूसरे वाले केज से हमने निकाल ली हैं अपने, और अब इस केज के अंदर हमने वो शिफ्ट कर दिए। इनमें कुछ मटकियाँ भी लगी हुई हैं, मगर यह है कि इसको सारे को दोबारा से सेट करना पड़ेगा और बड़े अच्छे तरीके से सेट करना पड़ेगा ताकि ये अच्छे से ब्रीड कर सकें। वहाँ पर भी ब्रीड ये कर लेते हैं, मगर ये मसला था कि एक तो केज बड़ा था, सर्दी भी आ गई है, और तीसरी चीज़ ये है कि वहाँ मिक्स किस्म के बर्ड्स थे, तो कुछ बर्ड्स इनको तंग भी कर रहे थे जो कि इनको ब्रीड करने में मुश्किल हो रही। तो खैर अभी ये मैं वहाँ से लेकर आया हूँ ट्री, जो कि हमने काट के स्पेशली बनाया था अपने बजरीज़ के लिए और बाकी बर्ड्स के लिए। तो उसको भी यहाँ लगाते हैं। अब एक स्टिक है नेचुरल ट्री की, उसको भी लगाते हैं ताकि ये उसके ऊपर बैठ सकें, एंजॉय कर सकें। तो फटाफट से इस केज की डेकोरेशन के और बाकी मामलात को क्लियर करते हैं ताकि इसके अंदर जल्द से जल्द बर्ड छोड़ें और आपको दिखाएं। तो ये कुछ इस तरह की इसने भी शक्ल ले ली है और काफ़ी बेहतर हो गया और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। हमने एक रोप भी बांध दी और कुछ स्टिक्स वगैरह लगा दिए हैं। तो अब बगैर टाइम को ज़ाया किए हुए हम जाते हैं और लेकर आते हैं अपने बर्ड्स। तो फ्रेंड्स, अभी जो हमने इसकी डेकोर वगैरह करना था वो तो कुछ हद तक कर दिया है और ये अभी तो इतना मज़ेदार नहीं लग रहा, क्योंकि उसकी वजह ये है कि अभी इसके अंदर बर्ड्स नहीं है। तो जब इसमें बर्ड्स आ जाएंगे तो ऑटोमेटिकली बहुत मज़ेदार लगेगा। तो अभी ये करते हैं कि कुछ बर्ड्स को इसके अंदर छोड़ते हैं, इफ्तिताह करते हैं और आपको दिखाते हैं। अभी मैं क्या फ्रेंड्स, ये खाली पिंजरा देख के आपको लग रहा होगा कि तोता हमारा उड़ गया या क्या हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। ये इस केज के अंदर हम डालने लगे अभी डव्स को और उनको छोड़ने लगे नए वाले केज में। सेटिंग आपने देख ली है, मज़ीद आप देखेंगे उसके अंदर जाके। तो अभी इनको पकड़ते हैं और छोड़ते हैं।
फ्रेंड्स अब फटाफट से चलते हैं और अपने जो टास्क है हमारा डव्स को पकड़ने का वो शुरू करते हैं। ये भी एक काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग टास्क है क्योंकि ये छोटी ज़रूर है मगर इनको पकड़ना आसान नहीं होता। खैर लेकिन इनको पकड़ने में मज़ा भी बहुत आता है क्योंकि बाइट तो करती नहीं है, बस इधर से उधर उड़ती रहती हैं और आपकी एनर्जी को बढ़ाती रहती हैं। खैर अभी एक एक करके हम इनको पकड़ रहे हैं और छोटे से केज में बंद कर रहे हैं ताकि एक साथ इन सबको वहाँ लेकर जाएं और इनकी काउंटिंग भी कर लें, ये कितनी रह गई हैं, कितने मेल्स हैं और कितनी फ़ीमेल्स हैं। अगर इसमें कोई ज़्यादा मेल फीमेल हुए तो वो हम मज़ीद और ऐड कर लेंगे। अब एक एक करके पकड़ रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं। आप वीडियो को पूरा देखिएगा और इन्जॉय कीजिएगा। बड़े मज़ेदार किस्म की वीडियो है। इसमें एक पीस हमारा निकल भी गया है और वो भी हमें भी टफ़ टाइम देगा। कैसे देगा वो आपको वीडियो में नज़र आ ही जाएगा। तो ये अब सारी हमारी फिंचेस जो डव्स जो है वो पकड़ी जा चुकी हैं और मेल फीमेल इसमें सब हैं। कुछ ने अंडे भी दिए हुए थे। अब फटाफट से इनको लेकर चलते हैं और छोड़ते हैं क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि ये बड़े केज में जाके एंजॉय करें जो कि हमने स्पेशली इनके लिए बनाया है। और अब फाइनली वो टाइम आ गया है कि ये केज भी बन चुका है और इनके अंदर जाने का टाइम भी हो चुका है। इनके पीछे बहुत एफ़र्ट लगी, मेरे कपड़े, मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है, लेकिन क्या है कि ये वीडियो सिर्फ हम आपके लिए बनाते हैं कि अगर हम इस हॉबी को एंजॉय कर रहे हैं तो आप लोग भी करें। अब वीडियो को देखिएगा और हमारी फिंचेस को इस बड़े केज में आज़ाद होते हुए भी देखिएगा। ये बहुत मासूम सा परिंदा है और बहुत ही नाजुक सी चीज़ है ये। मुझे इसकी क्वालिटी जो सबसे ज़्यादा पसंद है, एक तो ये बोलता बहुत प्यारा है, सेकेंडली ये है कि इसको रखना बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है, कोई स्पेशली डिमांडिंग बर्ड नहीं है। आप जहाँ जैसे रखेंगे ये रह सकता है। तो फ़िलहाल हमने इनको इस बड़े केज में छोड़ दिया क्योंकि ये है भी काफ़ी सारी और इसमें ये बहुत अच्छे से रह भी लेंगी। तो अभी फाइनली छोड़ने के बाद आप एक व्यू लें और आप ख़ुद बताइएगा कमेंट्स करके कि आपको इनका जो हमने केज बनाया है वो और इस केज के अंदर ये हमारी डव्स कैसी लग रही हैं। अगर आपको भी अच्छी लगें तो कमेंट्स में बताइएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सो फ्रेंड्स अब इसके अंदर हम अपने कॉकटेल्स को जो है छोड़ने लगे हैं। फ्रेंड्स हमने कहा बड़ा नहीं खोलते क्योंकि वो भी डिस्टर्ब होती हैं, क्योंकि दरवाज़ा हमारे वेंडर ने बहुत बड़ा बना दिया था। तो अब हमने ये छोटा एक दरवाज़ा इसका खुद क्रिएट किया है बड़ा अच्छा। अब हम ये करते हैं कि इसमें से इनको छोड़ने की कोशिश करते हैं। अल्लाह करे कि आराम से चले जाए, उड़े नहीं। तो फ्रेंड्स ये हमने अपने बर्ड्स को यहाँ छोड़ दिया है और उम्मीद है कि अब ये अच्छे से यहाँ रह लेंगे, ब्रीड भी करेंगे। बाकी अपडेट आपको देंगे इंशाल्लाह कल, क्योंकि आज काफ़ी सारा काम भी किया और टाइम भी काफ़ी हो गया। अभी और भी काम करने हैं, बाकी बर्ड्स को देखना है, दाना पानी करना है, तो बहुत टाइम लगेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए। अगर अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब किएगा और मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में।